तो अस्सलाम वालेकुम जी। आज हमारे पास एक बहुत ही प्यारा मॉडल आया है बर्नो का। बर्नो तुर्की मेड है, ये सेमी ऑटोमेटिक है। और अगर इसकी बात करें जो इसका ये कार्ट्रिज स्टोरेज है तो इसमें तकरीबन कम से कम 5 या 6 आते हैं। और जी इसमें एक्सटर्नल चौक है, आप देख सकते हैं इसमें कई किस्मों की चौक आती है। ये तकरीबन 4-5 नंबर चौक है। और ये चेक करें, ये जी चेक करें, कैमोफ्लेज कलर है, बहुत ही प्यारा मॉडल।